ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਪਿਆਰ ਪਰਿਵਾਰ ਅਤੇ ਕੂਲ ਕਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜ ਗਏ ਹੋ ਤੀਰਥ ਵਰਲਡ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਵੀਡੀਓ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਜ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿ ਸਿਕੰਦਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਸਕਿਆ ਉਹ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਜਿੱਤਣ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰਿਆ ਸੀ ਪਰ ਜਿੱਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਆਓ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਗੇ ਵਿਚਾਰਾ ਕਰਾਂਗੇ बात चल रही हो दुनिया के महान योद्धाओं की वहां सिकंदर का नाम न ना लिया जाए तो यह मुमकिन ही नहीं है इतिहास में सिकंदर को एक ऐसा इंसान कहा जाता है जिसने दुनिया के ज्यादातर हिस्सों को जीत लिया था सिकंदर भारत को भी जीतना चाहता था लेकिन हमारे देश के एक बहादुर राजा की वजह से सिकंदर भारत को जीतने में नाकाम रहा कौन था ये राजा और कैसे इसने सिकंदर के इरादों को नाकाम किया चलिए देखते हैं सबसे पहले हम ये जानते हैं कि सिकंदर कौन था सिकंदर यूनान का निवासी था और उसका जन्म तीन ईसा पूर्व को पेल में हुआ था अपने बाप फिलिप की मौत के बाद सिकंदर मैसेडोनिया का शासक बना और उस वक्त सिकंदर की उम्र महज उन्नीस साल थी मैसेडोनिया की गद्दी पर बैठने के बाद ही सिकंदर ने दुनिया को जीतने का मकसद बना लिया और अपने इस इरादे को पूरा करने के लिए निकल पड़ा सिकंदर दुनिया को जीतने के लिए अपने रास्ते में आने वाली हर मुश्किल और हर ताकत को खत्म करता चला गया जहा एक तरफ दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें सिकंदर के सामने घुटने टेक रही थी वहीं दूसरी ओर छोटी छोटी ने तो अपने आप ही उसके सामने सरेंडर कर दिया और उसको अपना राजा मार लिया उस वक्त दुनिया में कोई इंसान ऐसा नजर नहीं आ रहा था जो उसको हरा सके या उसकी टक्कर ले सके सिवाय एक इंसान के और वो इंसान कोई और नहीं बल्कि हमारे देश का एक राजा था जिसका नाम था पोरस दोस्तों राजा पोरस एक ऐसा इंसान था जिसके साथ ना तो इतिहास ने इंसाफ किया और ना ही उसके देश वालों ने क्योंकि भारतीय इतिहासकारों ने राजा पोरस को वो अहमियत नहीं दी जिसके असल में वो हकदार थे आपको जानकर हैरानी होगी कि राजा पोरस के बारे में दुनिया को ज्यादातर जानकारी यूरोपीय इतिहासकारों से मिली भारतीय इतिहास में राजा पोरस के बारे में जानकारी तो है लेकिन इतनी ज्यादा नहीं है अब थोड़ी जानकारी राजा पोरस के बारे में हम आपको बता देते हैं राजा पोरस ने अपनी सल्तनत कैसे हासिल की इसके बारे में भारतीय इतिहास की किताबों में ज्यादा नहीं है लेकिन ये बात तो सच है की तीन करता था जिस वक्त बादशाह सिकंदर पूरी दुनिया को जीतने के लिए निकला था उसी वक्त भारत में भी राजा पोरस के नाम से एक नई ताकत तो उभर रही थी धीरे धीरे राजा पोरस छोटे छोटे कबीलों और बादशाहों को हराकर

तो बुरे और खतरनाक हालात में ईरान के बादशाह दारा ने अपने पड़ोसी राजा पोरस से मदद मांगी बादशाह ने ने राजा राजा पोरस पोरस को खत खत लिखकर मदद मांगी खत पढ़ते ही राजा पोरस ने अपनी तरफ से हाथियों का एक दस्ता ईरान के बादशाह के के मदद के लिए भेज दिया मगर सिकंदर को उसके जासूसों से उसकी खबर लग गई और उसने हाथियों के इस दस्ते को ईरान पहुंचने से पहले ईरान पर हमला कर दिया जिसमें ईरान की ज्यादातर फौज मारी गई और बची हुई फौज ने खुद अपने बादशाह दारा को मार डाला और सिकंदर को अपना बादशाह मान लिया राजा पुरस की तरफ से ईरान वालों के लिए भेजी गई मदद को देखकर सिकंदर को इस बात का अंदाजा हो गया था कि ईरान के बाद अभी भी एशिया में एक ऐसी ताकत है जो मेरे सामने लड़ाई के लिए खड़ी हो सकती है इसीलिए सिकंदर ने इरादा किया कि अब वो इस ताकत को खत्म करके ही वापस लौटेगा ईरान को पूरी तरह से अपने कब्जे में कर लेने के बाद सिकंदर अफगानिस्तान की रास्ते से होता हुआ भारत की ओर निकल पड़ा रास्ते में पड़ने वाले छोटे छोटे कबीलों को अपनी हुकूमत में लेते हुए सिकंदर आगे बढ़ता चला गया भारत की सीमा में घुसते ही के राजा दक्षिणी ने सिकंदर का जोरदार स्वागत किया और उसके लिए एक जश्न का भी इंतजाम किया जिसमें सारी रात शराब और नाच गाना हुआ राजा आम भी ने सिकंदर को मदद के लिए पांच हजार हाथी और कुछ सिपाही भी उसकी सेना में शामिल कर दिए राजा अम्भी के अलावा बाकी छोटे राजाओं ने तो सिकंदर का सपोर्ट किया या चुपचाप बैठकर राजा पोरस की बर्बादी का तमाशा देखने का फैसला कर लिया दस्तूर के मुताबिक सिकंदर ने राजा पोरस के दरबार में अपना एक आदमी भेजा उसने राजा पोरस से कहा कि अगर वो सिकंदर को अपना राजा मान ले तो बादशाह उनसे जंग नहीं करेगा बल्कि उन्हें आराम से अपना राज्य करने देगा और चुपचाप चला जाएगा राजा पोरस ने उसकी बात ठुकरा दी जिसकी वजह से सिकंदर गुस्सा हो गया और अपनी फौज लेकर पोरस पर हमला करने के लिए निकल पड़ा लेकिन पानी से पूरी तरह भरी नदी ने सिकंदर का रास्ता रोक लिया नदी के उस पार अपनी पूरी फौज लेकर राजा पोरस भी सिकंदर का मुकाबला करने के लिए तैयार थे इतिहासकारों का मानना है कि राजा पोरस के पास सिकंदर से ज्यादा बहादुर सिपाही थे जो अपने देश के लिए अपनी जान तक देने के लिए तैयार थे इसके अलावा पोरस की फौज में तीन ऐसे हाथी थे जिन्हें खास तौर से जंग के लिए तैयार किया गया था उस वक्त हाथियों का जंग का सबसे ताकत और हथियार माना जाता था आखिरकार अपनी होशियारी और सूझबूझ से एक रात सिकंदर, सिकंदर का मुकाबला पोरस की एक छोटी सेना से हुआ जिसका कमांडर पोरस का अपना ही बेटा था इस सेना को सिकंदर ने बड़ी आसानी से हरा दिया इसके बाद राजा पोरस और सिकंदर के बीच लड़ाई शुरू हो गई आपको एक और बात बताते चले लड़ाई इतिहास की इकलौती ऐसी लड़ाई थी जिसमें टाइम किया गया अपने हाथियों को लड़ाई के मैदान में उतारा तब लड़ाई एकदम बदल गई क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ था जब सिकंदर की सेना ने हाथियों की सेना से मुकाबला किया थोड़ी देर में सिकंदर की सेना घबरा गई और सेना में हाहाकार मच गया मगर इस बार भी सिकंदर ने अपनी होशियारी से लड़ाई का रुख बदल दिया उसने अपने सैनिकों को ऑर्डर दिया कि हाथियों की आंख पर निशाना लगाएं और अपने कुछ सैनिकों को कुछ चलती हुई मशालें देकर हाथियों के करीब भेज दिया जिससे हाथी पागल हो गए और खुद अपने ही सैनिकों को मारने लगे कहा जाता है कि पोरस के हाथियों ने उसकी सेना को इतना नुकसान पहुंचाया जितना सिकंदर की फौज भी ना पहुंचा सकी बहुत ज्यादा बारिश हो जाने की वजह से मैदान में कीचड़ हो गया जिससे राजा पोरस के रथ के पहिए कीचड़ में फंस गए मगर राजा पोरस ने हिम्मत नहीं हारी और मुकाबला करते रहे ये लड़ाई करीब करीब आठ घंटे चली लड़ाई में सैनिकों से लेकर राजा पोरस और सिकंदर पूरी तरह घायल हो गए सिकंदर की ओर से जंग बंद करने की अपील की गई लेकिन राजा पोरस ने अपील ठुकरा दी सिकंदर ने राजा पोरस के एक दोस्त वैसे तो राजा पोरस का दोस्त था मगर पहले ही सिकंदर से जा मिला था उसको सिकंदर के पास भेजा उसके बाद समझाने पर राजा पोरस लड़ाई बंद करने को तैयार हो गए यूरोपीय का मानना है कि लड़ाई का कोई भी रिजल्ट नहीं निकला, या फिर राजा पोरस को इसमें जीत मिली और सिकंदर वापस चला गया यही पर है सिकंदर का एक बहुत ही पसंदीदा घोड़ा जिसका नाम बाऊ केफला था उसकी मौत हो गई और सिकंदर उदास हो गया और उसने वापस लौटने का फैसला ले लिया सिकंदर ने नदी के किनारे बाव केफला नाम का एक नगर भी बसाया भारत से लौटते समय रास्ते में तीन सौ तेईस ईसापुर में सिकंदर की मौत हो गई, और एक बहादुर विश्व विजेता बनने का सपना देखने वाला इंसान इस दुनिया से चला गया दोस्तों आपको क्या लगता है सिकंदर महान था इसी सिकंदर ਭਾਰਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤ ਸਕਿਆ ਉਹਦੀ ਕਹਾਣੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਜਰੂਰ ਕਰਨਾ ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਜਰੂਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਿਓ 7 ਸੇਕ